Now we will study about the classification of bryophytes. R.H. Whittaker ने plant kingdom का classification दिया था. He divided the plant kingdom into 5 phylums. Now there was a scientist called Smith. उनका नाम Smith था. Smith ने phylum bryophyta को further 3 classes में classify किया. So we'll study about the classification of bryophytes. Smith was a scientist. He in 1995 classified bryophytes into 3 classes. Class number 1 is Bryopsida. Class number 2 is Hepaticopsida, and class number 3 is Anthocerotopsida. In 3 classes ke dusre naam hai. Bryopsida is also called as musky. Hepaticopsida ko हैपेटिक भी कहा जाता है. एंड एंथोसीरोटॉप्सिडा इज ऑल्सो नोन एज एंथोसीरोचे. ब्रायोप्सिडा के अंदर बेसिकली जो प्लांट्स आते हैं दे आर कॉल्ड एज मॉसेस. हैपेटिकॉप्सिडा के अंदर लिवरवॉर्ट्स. एंड Anthocerotopsida includes all of the hornworts. Hepato. Hepato से the name is derived. Hepaticopsida. Hepato is for liver. इसीलिए इनका common name liverworts रखा गया है. So Smith in 1995 classified bryophytes into 3 phylum: Bryopsida, Hepaticopsida, and Anthocerotopsida. Now one by one we will study the general characteristics of these classes in brief. Class number 1 is Bryopsida. Which includes all the mosses. Predominant stage of life is gametophytic. Which itself is divided into two stages. Stage number 1 is the protonema stage, and stage number 2 is the leafy stage. Protonema develops directly from germination of spore, it is a creeping green branched and frequently
filamentous stage. Leafy stage develops from protonema as lateral bud. It consists of upright, slender axis with spirally arranged leaves. इनके अंदर जो राइजॉइड्स होते हैं, राइजॉइड्स आर ऑलवेज मल्टी सेलुलर एंड ब्रांच्ड. इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन Antheridia and Archegonia are produced at the apex of leafy shoots. After fertilization, zygote develops to sporophyte, which consists of foot, seta and capsule. Capsule contains haploid spores, which are formed after the meiosis, and spores are shed in installments. Iska example is Funaria. So these are the general characteristics of all the plants which lie in class Bryopsida, like example is Funaria. Inki jo predominant stage hoti hai, gametophytic stage, bryophytes ki jo life cycle hoti hai, it is divided into two stages, the gametophytic stage and the sporophytic stage. Bryopsida ki jo gametophytic stage hoti hai, it is further divided into two stages, which is the protonema stage and the leafy stage. So the protonema stage hoti hai wo directly jaise hi spore se germination hua plant ka, to jo gametophyte ki pehli stage aati hai, it is the protonema stage. It develops directly from germination of spore. Jaise hi spore se germination hota hai, waise hi protonema stage ka formation hota hai. Protonema stage is creeping green branch, then frequently filamentous stage. सबसे पहले वही आती है, branch होती है, it is and it is frequently filamentous. मतलब जो उसकी जो parts होते हैं, they are in filaments. Protonema stage के बाद जो leafy stage आती है, leafy stage develops from protonema as lateral bud. जैसे ही protonema का formation हुआ, उसमें लेटरल बर्ड्स के थ्रू लीफी स्टेज आनी स्टार्ट हो जाती है. जो प्रोटोनिमा होता है वो अपने एक्सिस पे, इट गिव्स राइज टू बर्ड्स. फॉर एग्जाम्पल, दिस इज द एक्सिस ऑफ प्रोटोनिमा, तो इट गिव राइज टू बर्ड्स. तो बर्ड से लीफ का फॉर्मेशन होता है एंड दिस इज द लीफी स्टेज. राइजॉइड्स जो होते हैं, दे आर ऑलवेज मल्टी सेलुलर एंड ब्रांच्ड. राइजॉइड्स आर ऑलवेज ब्रांच्ड एंड मल्टी सेलुलर. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एंथेरिडिया और आर्किगोनियम आर प्रोड्यूस्ड एट द एपेक्स ऑफ लीफी शूट्स.
ये जो लीफी स्टेज की जो शूट्स हैं इनके एपेक्स पे एंथेरिडिया और आर्किगोनिया का फॉर्मेशन होता है। उसके बाद वहां पे आर्किगोनियम के अंदर फर्टिलाइजेशन होता है। फर्टिलाइजेशन के बाद जायगॉट का फॉर्मेशन होता है। जायगॉट आर्किगोनियम के अंदर ही रहता है। देन इट फॉर्म्स स्पोरोफाइट विद फुट सीता एंड कैप्सूल। दिस इज स्पोरोफाइट, दिस इज गैमेटोफाइट एंड दिस डायग्राम इज ऑफ फ्यूनेरिया अमॉस। सो इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंथेरिडियन आर्किगोनियम आर प्रोड्यूस्ड एट द लीफी शूट्स। उसके बाद फर्टिलाइजेशन होता है, जायगोट का फॉर्मेशन होता है, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। ये इन सब चीजों का फॉर्मेशन आर्किगोनियम के अंदर ही होता है। देन उसके बाद धीरे धीरे स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन होना स्टार्ट होता है। वो इलोंगेट होता है, पहले फुट का फॉर्मेशन होगा, फिर सीता का फॉर्मेशन होगा, फिर फाइनली कैप्सूल बन जाएगा। कैप्सूल के अंदर स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं विच आर हैप्लॉइड, मियोसिस से प्रोड्यूस होते हैं, क्योंकि ये स्पोर्स शेड इन इंस्टॉलमेंट। लाइक क्या होता है कि जैसे ही कैप्सूल का डिहाइसेंस होता है तो सारे स्पोर्स एक ही बार में नहीं शेड करके जर्मिनेट कर जाते हैं, वो छोटे छोटे इंटरवल्स पे जर्मिनेट करते हैं। अब वो इंटरवल्स कुड बी ऑफ फ्यू मिनट्स, फ्यू आवर्स, और इट कैन इवन अ डे और टू। सो स्पोर्स डायरेक्टली शेड करते हैं इंस्टॉलमेंट्स में, देन दे जर्मिनेट एंड दे अगेन फॉर्म प्रोटोनिमा स्टेज। सो दिस इज आवर लाइफ साइकिल ऑफ मॉसेस गोज ऑन। इसका एग्जाम्पल है फ्यूनेरिया। Now the second class which we are going to study is the hepatic opsida, which are commonly called as liverworts. Hepato is for liver, इसीलिए इनका common नाम रखा गया है liverworts. They grow in moist and shady places. The plant body is thalloid. Thallus is dorsiventral and have tiny leaf like appendages in two rows. On stem like structures rhizoids. इनके जो राइजॉइड्स होते हैं दे आर यूनिसेलुलर एंड अनब्रांच्ड। ड्यूरिंग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मेल एंड फीमेल ऑर्गन्स are produced on same or different ply. Sporophyte
is differentiated into foot, seta and capsule. Seta is photosynthetic. Spores are haploid and they directly germinate to form new plants. All spores are shed at same time. Asexual reproduction में दो तरीके से होती है. Number one is by fragmentation. And number two is by formation of gamete. गेमे जैसे कि मैंने आपको बताया था, इनका स्ट्रक्चर इज लाइक दिस. इसके अंदर गेमे प्रेजेंट होते हैं. क्लब शेप स्ट्रक्चर ऐसा दिखता है. दिस इज अ गेमा. This is gamma cup. So, liverworts के अंदर क्या होता है? ये usually moist और shady places में पाए जाते हैं. इनकी जो plant body होती है, it is simple thalloid, जैसा कि मैंने आपको बताया था, in Dristia. The plant body is thalloid, और इनके जो rhizoids होते हैं, they are unbranched. Rhizoids are unbranched and unicellular. और इनके ऊपर गेमा कप्स भी प्रेजेंट होते हैं. So thallus is dorsiventral और it have tiny leaf-like appendages in two rows on stem-like structures. जैसा कि आप रिशिया में देख सकते हैं, this is a stem-like structure, okay? And इस stem-like structure के ऊपर leaves present है in two rows. One is this leaf-like structure and on the stem-like structure. This is stem-like and this is leaf-like. Okay. Rhizoids इनके unicellular और unbranched होते हैं. जब इनमें sexual reproduction होता है, so male और female organs are produced on the same thalli or the different thalli. यानी कि ये मोनोशियस भी हो सकते हैं और डायोशियस भी हो सकते हैं. मेल फीमेल अलग अलग भी हो सकते हैं, विच इज कॉल्ड एज मोनोशियस कंडीशन. एंड डायोशियस भी हो सकते हैं कि दोनों मेल और फीमेल ऑर्गन्स एक ही थैलस पे प्रेजेंट है, विच द कंडीशन विच यू कॉल एज डायोशियस. स्पोरोफाइट इज डिफ्रेंशिएटेड इंटू फूट सीता एंड कैप्सूल. अच्छा, जब ऑर्गन्स के फॉर्मेशन के बाद गैमिट्स रिलीज होते हैं, उसके बाद फर्टिलाइजेशन होता है, फर्टिलाइजेशन के बाद zygote बनता है, then embryo बनता है, then embryo से sporophyte का formation होता है. तो sporophyte इनका fully differentiated होता है into foot, seta and capsule. और इनका जो seta होता है, that is the sporophyte का जो part होता है, it is photosynthetic. That means कि ये physically तो gametophyte पे dependent है, liverworts का sporophyte, but nutritionally it is not dependent on the gametophyte. इनके जो कैप्सूल के अंदर स्पोर्स होते हैं, स्पोर्स आर हैप्लॉइड एंड दे डायरेक्टली जर्मिनेट टू फॉर्म न्यू प्लांट्स. फॉर एग्जांपल, आपने पिछली क्लास जो थी, ब्रायोप्सिडा मॉसेस,
उनके अंदर देखा था कि स्पोर जब जर्मिनेट करता है तो वो पहले प्रोटोनीमा स्टेज फॉर्म करता है, देन लीफी स्टेज फॉर्म करता है. लीफी स्टेज पे आकर एंथेरिडिया और आर्किगोनियम से मेल और फीमेल गैमेट्स रिलीज होते हैं. बट यहाँ क्या होता है कि स्पोर्स जो होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, और जैसे ही उनका जर्मिनेशन होता है वैसे ही वो न्यू गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी बना लेते हैं विदाउट द फॉर्मेशन ऑफ एनी इनिशियल स्टेज. आपने ब्रायोप्सिडा में देखा था कि जो एंथेरिडियम का डिहाइसेंस होता है उसके बाद स्पोर्स का जो शेडिंग होती है वो छोटे छोटे इंटरवल्स पे होती है, लेकिन इसके अंदर डिहाइसेंस होते के साथ ही सारे के सारे स्पोर्स एक साथ ही शेड हो जाते हैं एंड अलग अलग जगह पे जाके जर्मिनेट करके न्यू प्लांट्स का फॉर्मेशन कर लेते हैं. ये बात थी अबाउट द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. नाउ देखते हैं इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है दो टाइप से, फ्रेगमेंटेशन एंड फॉर्मेशन ऑफ गैमा. फ्रेगमेंटेशन इज कि इनकी प्लांट की बॉडी का एक कोई पार्ट टूट जाता है, इट गोज इन टू द सॉइल, जर्मिनेट्स देयर एंड वो नया प्लांट का फॉर्मेशन कर लेता है. टूटे हुए छोटे से पार्ट से पूरा प्लांट फॉर्म हो जाता है. लेकिन इन फॉर्मेशन ऑफ गैमा, गैमा क्या होता है, गैमे आर स्पेशलाइज्ड मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर. Which develop in small receptacles. This is a receptacle which is called as gamma. Gamma cup, जिनको हम कहते हैं plant के gametophytic thallus पे bryophyte. Basically, in liverworts में क्या होता है कि जब asexual reproduction होता है तो gamma cup का formation हो जाता है. Gamma cup के अंदर छोटे छोटे gamete present होते हैं. गैमे क्या करते हैं, डिटैच फ्रॉम द पेरेंट बॉडी एंड दे जर्मिनेट टू फॉर्म अ न्यू प्लांट. सो ये दो तरीके हैं लिवरवॉर्ट्स के अंदर रिप्रोडक्शन के. नाउ वी विल मूव ऑन टू द थर्ड एंड द लास्ट क्लास ऑफ द ब्रायोफाइट्स, दैट इज द एंथोसिरोटॉप्सिडा, और कॉमनली वी कॉल देम एज हॉर्नबोट्स.